जब तक यहाँ खड़ा हूँ तब तक कोई भी मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकता। इसलिए मैं चेतावनी देता हूँ, तुम यहाँ से लौट जाओ। समझने का प्रयास कीजिए बटुक भैरव, हम यहाँ आपसे युद्ध करने नहीं आए। आज किसी भी मूल्य पर हमें माता की ऊर्जाओं को जागरूक करना ही होगा।